नमस्कार दोस्तों, ए टू जेड कार सर्विस में आपका स्वागत है। मैं हूं अभिजीत और आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे। एक्चुअली जब भी आप गाड़ी को कभी कभी बैक गियर देते हैं तो उसमें कुछ नॉइज़ या फिर झटका जैसे कुछ लगता है गाड़ी में। तो ये क्यों होता है और इसका आप कैसे इसको रोक सकते हैं। मतलब गाड़ी का जो बैक गियर है वो नॉर्मली जो फ्रंट गियर है उससे डिफरेंट होता है। अभी के जो सारे गाड़ियाँ हैं उसमें आपका सिंक्रोनाइज गियर बॉक्स यूज़ होता है। तो उसमें जब आप फर्स्ट गियर, सेकंड गियर, थर्ड गियर कोई भी गियर देते हैं तो उसमें आपको कुछ झटका या फिर कुछ नॉइज़ नॉर्मली नहीं आता है अगर गियर बॉक्स आपका सही है। लेकिन गाड़ी थोड़ा अगर आपका क्लच चल जाए उसके बाद जब भी आप गाड़ी को बैक गियर देते हैं तो उसमें कुछ नॉइज़ आता है। जैसे अभी ये एक नॉइज़ हुआ है, अब फिर से देख लीजिए। गाड़ी जैसे कि हल्का सा झटका लिया और खर कभी कभी खरखर करके ऐसा आवाज आता है। तो इसके मेन जो रीजन है, बैक गियर आपका होता है गाड़ी का स्लाइडिंग मेश गियर बॉक्स की तरह, जो पुराना बस ट्रक उसमें यूज होता है। तो बैक गियर में एक्चुअली जो अलग से एक तो पिनियन रहता है उसको आपको स्लाइड करके गियर के साथ उसको मेश किया जाता है। इसीलिए आपका बैक गियर जब आप देते हैं गाड़ी में तो वो क्योंकि रिवर्स मोशन लेगा इसीलिए ये नॉइज आता है। अब इस कंडीशन में आपको करना क्या है, आप जब भी बैक गियर यूज करेंगे, जब भी बैक गियर को शिफ्ट करेंगे, गाड़ी को रिवर्स शिफ्ट करेंगे, तो आपको पहले क्लच को दबा के कम से कम 3 सेकंड तक आपको वेट करना है। उसके बाद जाके आपको रिवर्स गियर लगाना है। तब आपका गाड़ी में कोई झटका भी नहीं आएगा और कुछ नॉइज का भी अगर इशू रहता है तो ये भी नहीं आएगा। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं कि आप नेक्स्ट टाइम जब बैक गियर लगाएंगे या रिवर्स गियर शिफ्ट कर रहे हैं तो कम से कम गाड़ी को पहले स्ट्रेट मूवमेंट पे खड़ा होने दीजिए। उसके बाद क्लच दबाइए, 3 सेकंड 1 2 3 वेट कर लीजिए। उसके बाद गाड़ी को रिवर्स शिफ्ट कर दीजिए। इसमें आपका गाड़ी में कुछ प्रॉब्लम नहीं आएगा। अगर आप फिर से नॉर्मल जैसे कि फर्स्ट सेकंड थर्ड ये सब गियर में करते, क्लच दबाया और गियर शिफ्ट किया तो गाड़ी में हल्का सा नॉइज भी होगा और झटका भी होगा। तो दोस्तों इस वीडियो में तो बस इतना ही। उम्मीद करते हैं कि आपको वीडियो पसंद आए। अगर पसंद आए तो लाइक कर दीजिए और अगर अभी भी आपने मेरा ये चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और जो बेल का आइकन है उसको दबा दीजिए ताकि जो भी लेटेस्ट वीडियो मैं अभी अपलोड करूँगा वो सबसे पहले आप देख सकते हैं। थैंक यू दोस्तों।